अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि हम आज डीसी 12 वोल्ट 8 एम्पियर पावर सप्लाई चेक कर रहे हैं और इसको चेक करने के बाद हम इसको करेंगे। तो सबसे पहले मैं इसको पावर पे कनेक्ट करके चेक करता हूं। तो जैसा कि आपने देखा ये पावर सप्लाई मैंने पावर पे कनेक्ट किया तो ये ऑन नहीं हुआ। तो अभी हम इसको खोलेंगे। तो इसको खोलने के बाद हम इसको चेक करेंगे। तो अभी इसके सर्किट को बाहर निकालना है। बाहर निकाल के इसको मल्टीमीटर से चेक करना है। तो सबसे पहले तो आप इसका फर्स्ट स्टेप पावर पोर्शन चेक करेंगे, जहां से इसको 220 वोल्ट इन होता है। तो क्या होता है कि वहां पे कोई फ्यूज़ वगैरह दिए होते हैं, तो आप मसलन ओवर वोल्टेज की वजह से वो भी जल जाते हैं। तो सबसे पहले हम इसका पावर पोर्शन चेक करेंगे मल्टीमीटर से। तो वो मैं अभी आपको चेक करके दिखाता हूँ। तो ये इसका पावर कंडक्टर स्विच है, जहाँ पे इसकी लीड कनेक्ट होती है। तो सबसे पहले इस लीड के कनेक्शन आपको सर्किट पे जहाँ आते हैं वहाँ पे मल्टीमीटर की मदद से चेक करने हैं कि ये स्विच जो है ना परफेक्टली कनेक्ट काम कर रहा है या नहीं। तो वो मैं अभी आपको मल्टीमीटर पे चेक करके दिखाता हूँ। तो जैसा कि ये आपने देखा कि ये एक लीड परफेक्ट दिखा रहा है। तो अभी हम इसका दूसरा लीड चेक करते हैं। तो ये भी बिल्कुल परफेक्ट है, यानी कि पावर स्विच और फ्यूज़ वगैरह इस पर जो भी यहाँ लगा हुआ है वो बिल्कुल परफेक्ट है। इसमें 220 वोल्ट परफेक्ट आ रहे हैं। तो अभी हम आते हैं चॉपर डायोड की तरफ, जो कि ब्रिज बनाता है। तो इसको हम चेक करते हैं और इसके बाद यहाँ पे जो पावर कॉइल है तो ये भी बिल्कुल परफेक्ट ही बता रहा है। तो इस तरीके से मज़ीद आगे हम इसको रेजिस्टेंस वगैरह जो भी छोटी छोटी चीज़ें हैं आप इसको मल्टीमीटर की मदद से चेक कर सकते हैं और अपना वोल्टेज कंफर्म कर सकते हैं। तो आगे मैं इसको और मज़ीद चेक करूँगा और आपको बताऊँगा। तो इसमें डीसी 12 वोल्ट साइड पे जो है ना कुछ थेरेस्टर और ट्रांसिस्टर वगैरह भी लगे होते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ से चेक करके फिर हम पीछे डीसी 12 वोल्ट वाले पोर्शन पे जाएंगे और वहाँ पे चेक करेंगे कि ये हमारा पावर सप्लाई काम क्यों नहीं कर रहा है। तो अभी ये मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये जो है ना ये एक थेरेस्टर ट्रांसिस्टर 3 पिन आईसी है, जो कि मुझे ये मल्टीमीटर पे बिल्कुल शॉर्ट दिखा रहा है। तो अभी इसको मैं ओपन करके फिर मल्टीमीटर पे चेक करूँगा और आपको भी चेक करके दिखाऊँगा। तो अभी हम इसको फ़िलहाल खोलने की कोशिश करते हैं। तो इसमें बेस में जो है ना एक नट बोल्ट लगा हुआ होता है। तो अभी इसको ओपन किया है और इसको सोल्डरिंग क्लियर करके हम इसको बाहर निकालेंगे। तो बाहर निकालने के बाद अभी मैं इसको मल्टीमीटर पे आपको चेक करके दिखाऊंगा कि ये हमारा थेरेस्टर ट्रांजिस्टर कैसे शॉर्ट हो गया है। तो दोस्तों आप मल्टीमीटर उठाएं और इसको चेक करें। तो आप इसको इस तरीके से चेक करें जैसे मैं आपको करके दिखाता हूँ। तो ये आप इसको जिस से भी चेक करेंगे तो ये आपको फुल मीटर दिखाएगा, यानी कि ये रजिस्टर शॉर्ट है। तो इसके साथ ही मैं सही ट्रांजिस्टर ये जो आपको चेक करके दिखाता हूँ तो वो इस तरीके से रीडिंग है, ये आप देख सकते हैं। तो ये 1 लाइन पे रीडिंग देता है और इसको आप चेक करेंगे ये दोनों ही तरफ से आपको फुल रीडिंग देगा, यानी फुल शॉर्ट हो गया है। तो अभी हम इसका ये चेंज करके तो अभी हम ये नया थेरेस्टर इसमें कनेक्ट करके इसको सोल्डरिंग करते हैं। इसको सोल्डरिंग करने के बाद इसको चेक करेंगे कि ये हमारा पावर सप्लाई ऑन हो गया कि नहीं। तो जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमारा पावर सप्लाई बिल्कुल परफेक्ट से ऑन हो गया है। तो आपसे गुजारिश है कि वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। अल्लाह।